ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 न्यूज़ टीवी। नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करें। नमस्कार, A1 न्यूज़ टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं कविता मिश्रा। रुक करते हैं दिन भर की बड़ी खबरों की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 2 दिवसीय यात्रा पर भूटान पहुंचे। उनके स्वागत के लिए भूटान के पीएम लोटे शेयरिंग एयरपोर्ट पर पहुंचे और उनका गार्ड ऑफ ऑनर से स्वागत किया गया। आपको बता दें कि इस दौरे में भारत और भूटान के बीच आपसी संबंधों को बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा और साथ ही 10 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर होंगे। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने के बाद वहां मोबाइल फोन और इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई थी, लेकिन अब माहौल को देखते हुए आज से कई इलाकों में 2G इंटरनेट सेवा शुरू कर दी गई है और कश्मीर घाटी के 17 एक्सचेंज में लैंडलाइन सेवाएं बहाल कर दी गई हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से खाली हाथ लौटने के बाद बौखलाए पाकिस्तानी हुकूमत ने आज कश्मीरी मुद्दे पर एक उच्च स्तरीय बैठक बुलाई है। आपको बता दें कि बैठक में पाकिस्तान ऐसे कदम उठा सकता है जो नई दिल्ली और इस्लामाबाद के संबंधों के बीच की दूरियों को और बढ़ा सकता है। भारतीय दूत और UN प्रतिनिधि सैयद अकबरुद्दीन ने पाकिस्तानी मीडिया से दोस्ती का हाथ बढ़ाया, साथ ही उन्होंने शांति रखने की अपील भी की। वहीं पत्रकारों से अकबरुद्दीन का कहना है कि भारत का नजरिया 370 पर उनका आंतरिक मसला है और इसमें किसी प्रकार की बाहरी जटिलता नहीं है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के साथ शुक्रवार को फोन पर बात की, जिसमें कश्मीर मामले पर भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षीय बातचीत के जरिए तनाव कम किए जाने की महत्ता पर जोर दिया गया। व्हाइट हाउस के उप प्रेस सचिव होगान गिडले ने बताया कि दोनों नेताओं ने अमेरिका और पाकिस्तान के बीच बढ़ते संबंधों को आगे बढ़ाने के तरीकों पर भी चर्चा की। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली से मिलने एक बार फिर एम्स पहुंचे। आपको बता दें कि अमित शाह शुक्रवार देर रात जेटली का हालचाल जानने एम्स गए थे। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन भी अरुण जेटली को देखने और उनका हालचाल पूछने के लिए एम्स पहुंचे। देश के 5 राज्य इस वक्त भारी बारिश और बाढ़ की चपेट में हैं, जिसमें केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में अब तक कुदरत के कहर ने 241 लोगों की जान ले ली है। वहीं मौसम विभाग ने राजस्थान और पंजाब में भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इतना ही नहीं, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में भी भारी बारिश हो सकती है। उत्तराखंड समेत देश के कई हिस्सों में बारिश और बाढ़ का प्रकोप जारी है। पहाड़ी क्षेत्रों से लेकर मैदानी भागों तक बारिश और बाढ़ की स्थिति जानलेवा बनी हुई है। मौसम विभाग ने उत्तराखंड के कई हिस्सों में आज भी मूसलाधार बारिश का अलर्ट जारी किया है। केरल में बाढ़ की वजह से अब तक कुल 113 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 29 लोग लापता हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में चीन की मांग पर जम्मू कश्मीरी मुद्दे को लेकर बैठक हुई। UNSC में कश्मीर को लेकर जहां रूस भारत के पक्ष में नजर आया, वहीं चीन ने पाकिस्तान के सुर में सुर मिलाए। UNSC की बैठक खत्म होने के बाद चीनी राजदूत ने कहा कि भारत ने जो संवैधानिक संशोधन किया है उससे मौजूदा स्थिति बदल गई है। इसी मसले पर चीन का कहना है कि कश्मीर में हालत चिंताजनक है। उत्तर प्रदेश के कानपुर में रिश्तों को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक 16 साल की लड़की के साथ रक्षाबंधन के दिन उसके चचेरे भाई ने बहन को घर में अकेला पाकर उसके साथ रेप किया। रक्षाबंधन के दिन लड़की की मां अन्य परिजनों के साथ मायके गई थी, जिसके बाद लड़के ने वारदात को अंजाम दिया। कर्नाटक में कांग्रेस से बगावत के बाद अयोग्य ठहराए गए 14 विधायकों में से एक विधायक MTV नागराज फिर सुर्खियों में है। आपको बता दें कि इस बार वह महंगी कार खरीदने से सुर्खियों में छा रहे हैं। MTV नागराज ने रोल्स रॉयस फैंटम 8 नामक 11 करोड़ कीमत वाली कार खरीदी है। रक्षाबंधन के अगले ही दिन बीजेपी विधायक विश्वास सारंग ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी और कांग्रेस उपाध्यक्ष प्रियंका गांधी पर राखी की तस्वीर लाने वाले पर इनाम का ऐलान किया है। बीजेपी विधायक ने कहा कि ऐसा कोई सबूत या फोटो नहीं है जिसमें राहुल गांधी राखी बंधवाते दिख रहे हों। क्रिकेट सलाहकार समिति ने रवि शास्त्री को फिर से टीम इंडिया का हेड कोच नियुक्त कर दिया है। 57 साल के रवि शास्त्री T20 वर्ल्ड कप 2021 तक टीम इंडिया के हेड कोच बने रहेंगे। आखिरकार कपिल देव के नेतृत्व वाली CAC की पहली पसंद रवि शास्त्री बने। रवि शास्त्री का फिर से टीम इंडिया का हेड कोच बनना फैंस को जरा भी पसंद नहीं आया और उन्होंने ट्वीट कर अपनी नाराजगी जाहिर की है। बॉलीवुड एक्टर ऋतिक रोशन अपनी एक्टिंग स्किल्स, फिटनेस और लुक्स की वजह से हमेशा चर्चा में रहते हैं। वे सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी फैंस के चहीते सेलिब्रिटी हैं। हाल ही में एक US बेस्ड एजेंसी ने उन्हें दुनिया का सबसे हैंडसम व्यक्ति चुना है। इस लिस्ट में उन्होंने हॉलीवुड के सुपरस्टार क्रिस इवांस, डेविड बैकहम, रॉबर्ट पैटिंसन को भी पीछे छोड़ दिया है। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें A1 न्यूज़ टीवी। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 न्यूज़ टीवी।
नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करें।